फ्री। ये थ्रस्ट, रिलैक्स, एक बार लॉक, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वापस वॉक करके आइए। हाथ खोलेंगे, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करेंगे, कौनी चिपकाएंगे, सांस लेंगे, छोड़े, वॉक करके। लग रहा है आपको ओवरऑल? अच्छा लग रहा है वैसे। अच्छा लग रहा है। एक बार वापस झुक के देखो, टच कर पा रहे हो नीचे? हाँ। करिए। पहले अभी कितना था? पहले इतना नहीं था। कितना जा रहा था? वापस करके दिखाइए। इतना ही जा रहा था। इतना जा रहा था। ऐसे दुखती, जबरदस्ती दुखती ना, झुका नहीं जाता था, फिर भी खिंच जाता पीछे से, खिंच जाता था। हाँ।